आज मैं आप लोगों को बटुक भैरव का दर्शन कराने जा रही हूँ और अभी सुबह के 7 बजे हैं। ये काशी के अष्ट भैरव में से एक भैरव है, बटुक भैरव। अभी सुबह के कारण रास्ते में भीड़ कम है। दुकानें खुलने के बाद यहाँ पे बहुत भीड़ हो जाएगा। बटुक भैरव का मंदिर कामाख्या में स्थित है। आज रविवार नहीं है तो मंदिर में भीड़ कम रहेगा। रविवार को ही उनका दर्शन का दिन है, उस दिन को ही बहुत ज़्यादा भीड़ रहता है। मंदिर का प्रवेश द्वार है ये। बाबा के वाहन जो है कुत्ते होते हैं और आपको यहाँ पे चारों तरफ कुत्ते दिखाई देगा। देखिए उनके जोगी कुंड में भी कुत्ते ही बैठे हैं।
ये है बटुक भैरव। ये पंचशिव है। अखंड लक्ष्मी प्राप्त्यर्थम तात्लक्ष्म्याः दीर्घकाल आयुः संरक्षणार्थम अतात्लक्ष्म्याः शीघ्रातिशीघ्र प्राप्त्यर्थम श्री महामृत्युंजय देवता प्रसन्नाथम श्री काशी विश्वनाथ देवता कृपा प्राप्त्यर्थम श्री बटुक भैरव। ये भी शिव जी का ही मंदिर है। महामृत्युंजय मंत्रेण ब्राह्मण द्वारा जपम अहम करिष्ये कारिष्ये तत्रादौ छोड़ दीजिए, चलो दूसरा ले लीजिए। गणेश राम चलो वो चावल छोड़ दीजिए, दूसरा ले लीजिए। बोलिएगा। ये आदि भैरव है। आपको अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए अपने चैनल काशी व्यूअर्स को। और ऐसे ही वीडियो आप लोगों को भविष्य में देखने के लिए मिलेंगे। धन्यवाद।